आज हम आपको बताएंगे कि डबल डोर फ्रिज और सिंगल डोर फ्रिज में क्या अंतर है, क्या फैसिलिटी दी जाती है डबल डोर फ्रिज में, क्या सिंगल डोर में फैसिलिटी रहती है, आखिर क्यों कस्टमर ज्यादा चॉइस करते हैं डबल डोर फ्रिज की। देख सकते हैं हमारे सामने डबल डोर फ्रिज है। तो इसमें क्या होता है, दो डोर होते हैं, एक ऊपर होता है एक नीचे होता है। जो ऊपर होता है, ऊपर वाले डोर में इवापोरेटर फैन होता है जिसके द्वारा नीचे वाले कैबिनेट में हवा पहुंचती है, जिससे हमारा जो नीचे का सामान वस्तु रखी होती है वो भी ठंडा हो जाती है। इसमें आप कम समय में कोई भी वस्तु ठंडा कर सकते हो, जैसे कि मीट मछली हुआ और सब्जी हुआ, कुछ भी दूध दही कुछ भी रख के कम समय में ठंडा कर सकते हैं। बाकी सिंगल डोर में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि इसमें हवा के द्वारा कोई भी वस्तु को ठंडा किया जाता है।